बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं आज हम बनाएंगे क्रीमी चिकन बॉक्स पैटीज। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। तो सबसे पहले हम अपनी बॉक्स पैटीज की फिलिंग तैयार करेंगे, जिसके लिए हमें चाहिए 200 ग्राम बॉइल्ड एंड श्रेडेड चिकन, एक दरमियाने साइज की बिल्कुल छोटी छोटी क्यूब्स की फॉर्म में आपने शिमला मिर्च काट लेनी है, 1 खाने का चमचा मैदा, 1 खाने का चमचा हमें चाहिए मक्खन, 1 बड़ा कप हमें चाहिए दूध का। स्पाइसेस में हमें चाहिए आधा चाय की चमची नमक और आधे चाय की चमची काली मिर्च। तो अब हम चलते हैं और अपनी फिलिंग तैयार करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने पैन में बटर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। जैसे ही मक्खन मेल्ट हो उसमें हमने अपना मैदा ऐड कर देना और इसे जल्दी से हमने मिक्स कर देना। ये बेसिकली हम पहले व्हाइट सॉस तैयार कर रहे हैं। मक्खन और मैदे को मिक्स करने के बाद हमने इसमें दूध ऐड करना शुरू करना है। दूध आप ग्रेजुअली थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे, एकदम सारा नहीं ऐड करना। ये देखिए हमारा मैदा और मक्खन हमारे दूध में अच्छी तरह मिक्स हो गया। हमने जो अपनी सॉस है उसको थिक रखना है। अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड कर देंगे, नमक और काली मिर्च। बहुत सिंपल रेसिपी है, आप आराम से बना सकते हैं और बहुत मजे की बनेगी। स्पाइसेस ऐड करने के बाद आपने इसमें अपना चिकन ऐड कर देना। ये हमारा चिकन अच्छे से मिक्स हो गया। अब हम इसमें शिमला मिर्च ऐड कर देंगे। ये हमारी बहुत मज़े की और क्रीमी चिकन फिलिंग तैयार हो गई है। अब हम चलते हैं अपनी बॉक्स पैटीज बनाने की तरफ। तो एक बॉक्स पैटी बनाने के लिए हमें 2 समोसा पट्टी चाहिए। पहले हम एक पट्टी लेंगे, उसके ऊपर हम अपना पेस्ट लगा देंगे। इसके ऊपर हम अपनी दूसरी पट्टी रखेंगे लाइक दिस। फिर हमने फिलिंग ऐड कर दी। उसके बाद हम इसके ऊपर चीज ऐड कर लेंगे। अब हम इसकी 3 साइड्स पे ये पेस्ट दोबारा से लगाएंगे। हमारी एक बॉक्स पैटी तैयार है। तो हमारे बॉक्स पैटीज तैयार हो गए हैं। अब हम चलते हैं और इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो ऑयल मैंने अपना गर्म होने के लिए रख दिया था और अब हम अपनी फ्राइंग स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये देखिए गोल्डन हो चुकी है, दे आर रेडी नाउ। अब हम इन्हें सर्व करते हैं। तो हमारी मज़ेदार क्रीमी चिकन बॉक्स पैटीज तैयार है। इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फीडबैक दीजिएगा कि आपको ये कैसी लगी। दुआओं में याद रखिएगा। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।